तो दोस्तों अगर आपके पास है Oppo A3 Pro 5G फ़ोन, उस फ़ोन में रिंगटोन को चेंज करना चाहते हो तो कैसे चेंज करोगे, या अलग से कोई म्यूजिक सॉन्ग वगैरह लगाना है तो कैसे लगाओगे। इसके लिए आपको अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन करना है और यहाँ पे मिलेगा साउंड वाइब्रेशन, यहाँ पे क्लिक करना है। नीचे आओगे और यहाँ पे मिलेगा रिंगटोन का ऑप्शन, यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे दोस्तों ऊपर क्लासिक थीम्स इस पे क्लिक करना है। जो भी आपके फ़ोन की रिंगटोन है सारी शो हो जाएंगी। जो पसंद आए अपना बजा बजा के चेक कर लीजिए, जिस पे छोड़ दोगे लग जाएगी। एक बार बैठ जाओगी, यहाँ पे नीचे मिलेगा ऑन दिस डिवाइस, यहाँ पे क्लिक करना है। जो भी आपके फ़ोन में रिंगटोन पड़ी होंगी सॉन्ग वगैरह वो यहाँ पे सारे शो हो जाएंगे। जो पसंद आए उस पर टिक करिए। इस प्रकार से आपका सक्सेसफुली यहाँ पे देखो लग जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से आप MP3 रिंगटोन लगा पाओगे।